हेलो दोस्तों, आज हम आपको M.2 SSD इंस्टॉल करके दिखाएंगे एसुस के लैपटॉप में। सबसे पहले हमने लैपटॉप को प्रॉपर्ली स्विच ऑफ कर लेना है। इसके बेस पे 10 स्क्रूज दिए हुए हैं, इसको हम खोल लेंगे। एक अच्छे मैग्नेट वाला स्क्रू ड्राइवर ले लीजिए। इस मॉडल में जो मदरबोर्ड है वो टच पैड पे अटैच होता है, सो हमारा जो बेस है ये बाहर की तरफ निकलेगा। अभी हमने ओपनर की मदद से बेस और टच पैड के बीच में जो गैप है इसमें ओपनर को डाल के इसके जो प्लास्टिक के लॉक से बेस के उसको हम अनलॉक कर लेंगे। ये हमने सभी साइड से इसे अनलॉक करना है। अभी धीरे से हमने बेस को ऊपर की तरफ उठा लेना है। ये आप देख सकते हैं, ये हमारा मदरबोर्ड बैटरी आगे है। सबसे पहले हमने इसकी जो बैटरी है इसको डिस्कनेक्ट करना है। इसके लॉक्स को स्लाइड करके ओपन करके फिर जो बैटरी की वायर है इसे ऊपर की तरफ उठा लेना है। ये आप देख सकते हैं, ये हार्ड डिस्क लगी हुई है, ये बैटरी है और ये रैम की एक स्लॉट लगी हुई है DDR4। ये प्रोसेसर के ऊपर हीट सिंक, ये फ़ैन और ये इसकी M.2 की स्लॉट बनी हुई है। इसमें हम WD की 250 GB M.2 SSD डालेंगे। ये NVMe SSD है हमारे पास। ये आप देख सकते हैं WD की ब्लू NVMe है हमारे पास। जैसे इसका कट बना होता है ठीक वैसे ही उसमें अंदर डाल के फिर इसे नीचे रख के स्क्रू टाइट कर देना है हमने। कई मॉडल्स में स्क्रू पहले ही लगा होता है, कईयों में आपको अपनी तरफ से स्क्रू लगाना पड़ता है। इसे प्रॉपर्ली स्क्रू लगाना ताकि इसका कोई लूज़ कनेक्शन ना रहे, नहीं तो ये बाद में कोई इशू क्रिएट कर सकता है। अभी हमने बैटरी की केबल को अटैच करना है। ऊपर रख के प्रेस करके फिर जो साइड के लॉक से उसे लॉक कर देना है। अभी हमने बेस को अटैच करना है। बेस को प्रॉपर्ली रख के इसको सभी साइड से प्रेस कर देना ताकि जो प्लास्टिक के लॉक्स है वो प्रॉपर्ली लॉक हो जाए। अभी सभी स्क्रूज़ को हमने टाइट कर लेना है। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो।
अभी हम इसको स्विच ऑन करके चेक कर लेंगे। F2 प्रेस करके इसकी बायोस में जा सकते हैं हम। ये आप देख सकते हैं इसका डिस्प्ले आ गया है। शुक्रिया।